इसको सही लेवल करते हैं दूसरी चाबी के बराबर। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। तो मैं हूँ आपका दोस्त अहमद अली और वेलकम करते हैं आपका इस न्यू वीडियो में। तो अभी यार बहुत प्यारा यहाँ पर व्यू है, मैं आपको चेक करवाता हूँ। ये चेक करो यार, बहुत ही प्यारा व्यू आ रहा है। ग्रीनरी चेक करें और यार ये पत्ते चेक करें, बहुत ही प्यारा दरख्त है। व्यू चेक करें यार, बहुत प्यारा व्यू है। और अभी यार मैं जा रहा हूँ चाबी बनवाने, तो वहाँ पर जाके देखते हैं यार चाबी कैसे बनाते हैं और पूरा प्रोसेस मैं आपको इस वीडियो में शेयर करूँगा। तो लाजमी वीडियो एंड तक वॉच करना। ये यार कुछ रोड के नज़ारे, अभी इस वक्त शाम का टाइम हो चुका है। सामने सनसेट चेक करें, ये सामने दरख्तों के पीछे बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। ये चाबियाँ यार इस मशीन में बनती हैं और दूसरी जो बनती हैं यार वो वैसे ही हाथ से बना लेते हैं उसको तराश की। मशीन कुछ इस तरह की होती है, देख सकते हो आप। ये इलेक्ट्रिक मशीन है। तैयार होगी है, इलेक्ट्रिक मशीन होती है ये, तो दिखने में कुछ इस तरह की होती है। ये इसके दो हैंडल लगे हुए हैं साथ ही, नीचे फिक्सिंग के लिए यहाँ पर ये चीज़ लगी होती है, हैंडल। आगे जवाब नहीं दे सके। चाबी को तराशते हैं, फिर इसको सही लेवल करते हैं दूसरी चाबी के बराबर। तेरे काम नहीं क्या? ये देखो यार चाबी तैयार हो गई है। ये ओरिजिनल चाबी है और ये अभी बनवाई है। तो कर सकते हो इसको किस तरह बनाया हमने, दोनों साइड से इसको क्रॉस कर बनाया। देखो और यार ये मशीन में बनती है, बहुत जल्दी बन गया। अगर इसको हाथ से बनाए तो बहुत टाइम लग जाता है।
चाबी बनवा ली थी। तो आज की वीडियो को यहाँ पर एंड करते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दें और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। दुआ में याद रखिएगा। ओके, अल्लाह हाफिज़।